إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقال الله تعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد في سورة النبأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم يوم عذاب قريب يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آج کی اس نشست کی ناظمہ سامعات میں موجود بزرگوں کا اور میری بہنوں کا میں اسلامی طریقے سے استقبال کرتی ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس کا معنی ہے آپ سب پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سلامتی رحمتیں اور برکتیں ہوں میرے آج کے اس درس قرآن کا عنوان ہے ایک خبر اس سے پہلے کہ ہم آج کے درس قرآن کے عنوان پر غور و فکر کریں تدبر کریں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اے اللہ ایک انسانی فطرت کو نظر میں رکھتے ہوئے اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اے اللہ اگر اس درس قرآن میں میری زبان سے ایک رائی کے دانے کے برابر کوئی ایسی بات نکلے جس سے آپ ناراض ہو جائیں اے اللہ مجھے معاف فرما دیجئے اور سننے والوں پر اس کا رائی کے دانے کے برابر اثر بھی نہ چھوڑیے آمین اور اے اللہ ہم سب کو موت آنے تک اس قرآن سے جڑنے کی ہم کو توفیق دیجیے آمین یا رب العالمین آج کے درس قرآن کا عنوان ایک خبر قرآن کے ایک سورے پر مبنی ہے یہ وہ قرآن کا سورہ ہے ماشاء اللہ جس میں 40 آیتیں ہیں یہ وہ قرآن کا سورہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے میں نازل ہوا یہ وہ قرآن کا سورہ ہے جس پر آج کا ہمارا عنوان مبنی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے کی شروعات کے سالوں میں آیا جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان کی جو 6 بنیادیں ہیں ان میں سے ایک بنیاد پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم کو اس کی ہدایت دی ہے اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے اور جب اللہ نے ایمان کی ان 6 بنیادوں میں سے ایک بنیاد کا ذکر کیا ہے تو اس بنیاد کا ذکر اللہ نے کسی نرمی والے انداز سے نہیں کیا بلکہ سخت انداز سے کیا ڈرانے آگاہ کرنے کے انداز سے کیا جس سورے کی میں آپ سب کے سامنے بات کر رہی ہوں وہ ہے سورۃ النبأ سورہ نمبر 78 قرآن کا جو عام طور پر ہمارے معاشرے میں پارا ام جس کو ہم کہتے ہیں تیسواں پارا جس کو ہم عام طور پر کہتے ہیں اس کا پہلا سورہ ہے جز اما جس کو ہم عام طور پر کہتے ہیں اس کا پہلا سورہ ہے جو عام طور پر ہم سب کو اس کی کم از کم شروعات کی آیتیں تو یاد ہیں یا کم از کم پہلی آیت تو یاد ہے تو آئیے انشاءاللہ آج کے اس مختصر وقت میں ہم سورۃ النبأ قرآن کا جو 78 نمبر والا سورہ ہے سورہ نمبر 78 ہے اس کے بارے میں اس کا مفہوم سنتے ہیں اس کے بارے میں قرآن کی دیگر آیات اور احادیث سنتے ہیں تاکہ یہ جو چھوٹے چھوٹے سورے ہیں ماشاءاللہ قرآن کے یہ کم از کم ہم انشاءاللہ اس کو سمجھ کر اپنی نمازوں میں پڑھیں گے ہم انشاءاللہ جب آپس میں ڈسکشنز کرتے ہیں بات کرتے ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے تو ہم کو انشاءاللہ اللہ کی طرف سے ہدایت ملے گی آمین سورہ نبأ کا شان نزول انشاءاللہ پہلے ہم جانتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہو رہا تھا جیسے تیسے قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی قرآن کی کوئی آیت نازل ہوتی پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں کو وہ آیتیں سناتے یہ سب ہم جانتے ہیں ماشاء اللہ ان مکے والوں میں چند ایسے اللہ کے محبوب بندے جس کو آج آپ اور میں صحابہ اور صحابیات رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کہتے ہیں جیسے ہی قرآن کی آیت نازل ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ صحابیات کو سناتے ان کا بولنا کیا تھا ان کا سلوگن کیا تھا وہ کیا کہتے تھے سمعنا و اطعنا ہم نے سنا اور ہم اب اس کی اطاعت کریں گے لیکن ان مکے والوں میں چند ایسے بدبخت ایسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہونے والے ایسے غیر مسلمان بھی تھے جو صرف اسلام کی مخالفت نہیں کرتے نہ صرف خالی بولتے کہ ہم اسلام کے خلاف ہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ جسمانی تکلیفات دیتے اور بولنے میں بھی ایسی باتیں کر دیتے کہ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی آیت نازل ہوتی اس آیت کا مذاق بناتے تھے نعوذ باللہ اس آیت پر تنزیہ باتیں کرتے تانا مارتے صحابہ صحابیات کو نعوذ باللہ ایسا ہی کچھ ہوا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آخرت کے تعلق سے آیتیں نازل ہو رہی تھی قیامت کے تعلق سے آیتیں نازل ہو رہی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان غیر مسلمانوں کو دین کی دعوت دینے کی نیت سے جب ان کو بتایا کہ یہ قرآن آپ کے لیے اور میرے لیے ہدایت ہے قیامت کا ذکر کیا تو چند ایسے لوگ تھے ان غیر مسلمانوں میں
जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजाक से, देखो हम तो अल्लाह के साथ शिर्क कर रहे हैं, बताइए कहाँ हैं आपके अल्लाह, नऊज़ बिल्ला। अच्छा क़यामत कब आने वाली है बताइए, हम तो आपको तकलीफ दे रहे हैं, आपके अल्लाह तो आपको बचा भी नहीं रहे, नऊज़ बिल्ला। इस किस्म की गुफ्तगु बहुत आम हो रही थी। अल्लाह सुभान व तआला ने सूरतुन नबा इनके ताल्लुक से नाजिल किया। अल्लाह ने फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अम्मा यतसाअलून। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग किस बात में आपस में आपसे सवालात कर रहे हैं, आपस में गुफ्तगू करते हैं, आपको सवाल कर रहे हैं, आप यतसाअलून आपसे सवाल कर रहे हैं, किसके बारे में? अनिन नबाइल अजीम, एक बड़ी खबर के बारे में आपसे बात कर रहे हैं, आपको सवालात कर रहे हैं। अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून, जबकि इनके दरमियान ही लोग इस मसले पर इख्तलाफात में, कोई कहता है क़यामत आएगी, कोई कहता है नहीं आएगी, खुद इख्तलाफात में हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि बताइए कब आएगी। तीन आयतें, चौथी आयत में अल्लाह कहते हैं कल्ला सयालमून, हरगिज ये लोग जान लेंगे जब क़यामत आएगी। सुम्मा कल्ला सयालमून, हरगिज ये उस दिन को देख लेंगे, इल्म इसका ले लेंगे। मेरी बहनों, इन पाँच आयतें, ये जो पाँच आयतें अभी मैंने आपको सुनाई, आप लोग गौर कीजिए, अगरचे ये आयतें गैर मुसलमान उस वक्त के मक्के वालों के लिए नाजिल हुई, कुरान हिदायत ता क़यामत है माशाल्लाह, तो जितने लोग ऐसे अकीदे के हैं, कैसे अकीदे के, कि क़यामत के बारे में मजाक कर रहे हैं, आखिरत के बारे में मजाक कर रहे हैं, तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, क्या इस फहरिस्त में, इस लिस्ट में, ऐसे बदबख्त लोगों की लिस्ट में क्या सिर्फ कुफार है, क्या सिर्फ गैर मुसलमान है, या हमारे मुसलमान भाई बहन भी है? आज हमारे पास कितना है, हाँ ठीक है आखिरत में देख लेंगे, हाँ ठीक है जब देख लिया जाएगा, नऊज़ बिल्लाह। अल्लाह सुबहान तआला इन पांच आयतों में हम मुसलमानों को, पूरी इंसानियत को आगाह कर रहे हैं, हमको डरा रहे हैं कि वो बड़ी खबर है, कोई छोटी चीज नहीं समझो। इंसान को खबरें पढ़ने का बहुत शौक है, जानना चाहते हैं कि आज की ताजा खबर क्या है, सुन लो सबसे बड़ी खबर ये क़यामत है। फिर आगे सूरह नबा में मरते हुए अगर आप पढ़ेंगे, सूरह नबा आयत नंबर 6, पहली पांच आयतों के बारे में माशाल्लाह हमने अभी बात की, आयत नंबर 6 से आयत नंबर 16, जब आप ये आयतें पढ़ते हैं, अल्लाह सुबहान तआला इंसान को जो अल्लाह ने 11 नेमतें दी हैं, इनके बारे में अल्लाह जिक्र कर रहे हैं। सुम्मा कल्ला सयालमुन, सुम्मा कल्ला सयालमुन, फिर अल्लाह ने क्या कहा, अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादा, क्या हमने इनको ये जमीन फरश के तौर पर नहीं दी, क्या इनके लिए ये अर्थ को, ये जमीन को हमने बिछौना नहीं बनाया, वल जिबालु औतादा, और पहाड़ इनके लिए मेखों की तरह गाड़ दिए, व खलकनाकुम अज़वाजा, और तुमको जोड़ों में अल्लाह ने बनाया है, वजअल्ला नौमकुम सुबाता, और नींद तुमको तुम्हारे आराम के लिए दी है, वजअल्ला लैला लिबासा, और रात तुम्हारे लिए लिबास की तरह दिया है, एक सुकून तारी होता है रात आते ही, वजअल्ला नहारा माआशा, और दिन तुमको रोजी रोटी मईशत, तुम्हारे फाइनेंस के लिए, तुम्हारी रोजी रोटी कमाने के लिए तुमको दी है, वह बनाई ना फौकुम सब अन शिदादा, और तुम पर सात मजबूत आसमान हमने कायम कर दिए। अल्लाह कहते हैं वजअलना सिराजं वहाजा, और उन आसमानों में एक रोशन चिराग सूरज तुमको अता किया है। अल्लाह कहते हैं वअनज़लना मिनल मुअसिराती माअन, अल्लाह ने कहा और हमने इनको भरे भरे बादलों से बारिश बरसाई, सज्जाजा खूब बारिश बरसाई, लुनुखरिजा लिनुखरिजा बिही अब्बा व नबाता, और इसके जरिए अनाज और सब्जियां इनको अता की, वजन्नातिन अल्फाफा, और घने घने बागात इस जमीन पर दिए। 11 अल्लाह की नेमतों पर गौर कीजिए मेरी बहनों, हम कितना गौर करते हैं, क्या हम ये नेमतें नहीं जानते, लेकिन कितनी बार अल्लाह का शुक्र अदा किया, कितने बार सोचा कि इन सब चीज़ों का जवाब देना है। ज़मीन को ही ले लीजिए, जिस ज़मीन पर हम बड़े रुआब से चलते हैं, अपने ज़ाती घर बनाने की पूरी कोशिश ज़िंदगी भर निकाल लेते हैं, जिस ज़मीन पर आज हम अकड़ कर चलते हैं, इस ज़मीन के बारे में थोड़ा साइंटिफिकली भी मालूमात कर लेते हैं, साइंसी एतबार से गौर कीजिए, कितनी ताज्जुब की बात है। आप सोचिए 20 साल 30 साल हमारे मुसलमान भाई बहन, आप और मैं, हम स्कूल और कॉलेज की पढ़ाई हासिल करते हैं, यूनिवर्सिटीज़ तक हम पढ़ लेते हैं, डिग्री इतनी बड़ी बड़ी हासिल कर लेते हैं साइंस की, इतने बार हमने साइंटिफिक फैक्ट्स पढ़े, एक बार अल्लाह का नाम उसमें नहीं, जिसने ये चीज़ें अदा की उसका नाम हमको, हम वो टाइम अल्लाह का नाम ही नहीं लेते। ज़मीन के बारे में हम क्या जानते हैं, साइंस ने हमको क्या बताया, ये जो ज़मीन एक गोल दायरा एक बॉल की तरह है, अल्लाह ने जब कहा अलम ना जलिल अर्ज़ा मिहादा, हमने तुम्हारे लिए फ़र्श इसको बना दिया है, इस पर आप गौर कीजिए, हमारी ज़मीन की जो थिकनेस है, रेडियस जिसको हम कहते हैं, सर्कल का जैसे रेडियस होता है, जमीन का रेडियस 6000 किलोमीटर है, हम जिस जमीन पर अकड़ कर चल रहे हैं, इसके नीचे खोलता हुआ लावा, लावा की तरह अलग अलग किस्म की गैसेस, वो गैसेस, वो अलग अलग रॉक्स, ऐसी चीजें हैं जिसको हम अगर देख लें या उसके करीब चले गए तो हम मर जाएंगे, इतने हाई टेम्परेचर वाले केमिकल सब्सटेंसेस हमारी जमीन में हैं, 6000 किलोमीटर इसका रेडियस है, और जिस जमीन पर, जिसको अल्लाह ने फर्श कहा है, जिस जमीन पर हम रहते हैं, टॉप मोस्ट क्रस्ट जिसको हम कहते हैं साइंस में, इसकी गहराई कितनी है, सिर्फ 30 से 40 किलोमीटर की।
समझ रहे हैं आप लोग, जैसा एक गोला है, एक बड़ा गोला आप ले लीजिए, उसके ऊपर एक सिल्क की आप चादर उड़ाने को जाइए, बैठेगी उसके ऊपर एक गोले के ऊपर, तो इतनी पतली लेयर पे हम सब इंसान है यहाँ पर। और कितने इंसान है, 7 बिलियन इंसान आदि जमीन पर है, आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक अरबों इंसान इस जमीन पर है। अल्लाह ने क्या कहा, ये जमीन अल्लाह ने तुमको दी, इस पर पहाड़ गाड़ दिए, जिस तरह टेंट तंबू गाड़ते हैं कीले मारकर, क्योंकि जमीन नहीं हटने के लिए, शेक नहीं होने के लिए, इंसान अपनी जिंदगी सुकून से गुजारने के लिए अल्लाह ने पहाड़ों को कीलों की तरह जमीन, मेखों की तरह जमीन में गाड़ दिए। अल्लाह ने तुमको जोड़ों में बनाया, इंसान अकेले नहीं रह सकता, यही आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, तो अल्लाह ने हवा अलैहिस्सलाम अता किया और वहीं से ये जोड़ों का सिलसिला चलता आ रहा है। फिर अल्लाह ने नींद के बारे में कहा, नींद आ चीज़ को प्यारी नहीं है, सबको नींद प्यारी है। अल्लाह ने दिन रात के बारे में कहा, रात जो सुकून की चीज़ है अल्लाह ने दी, दिन अल्लाह ने दिया ताकि तुम मेहनत करो, रोजी रोटी कमाओ। 7 मजबूत आसमान दिए, चिराग सूरज दिया, सूरज की रोशनी 10,000 डिग्री सेल्सियस, उसका जो अप्रॉक्सीमेट 6,000 डिग्री सेल्सियस उसके सरफेस का टेम्परेचर, वो हमारी जमीन तक आकर 30 या 40 डिग्री होता है, वो भी सिर्फ 8 मिनट में। कौन दे रहा है ये रोशनी, कौन है ये सूरज को बनाने वाला, कौन है ये चांद को बनाने वाला, कौन है ये पूरी कायनात को बनाने वाला? अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कहा बादल दिए तुमको ताकि, देखिए जो हम आज पकवान कर रहे हैं, कितने बार पकवान करते वक्त हमने सोचा कि हमको अल्लाह ने दिया, कौन से खेत से आया है, कौन से बादल का पानी उस खेत में पड़ा, कौन से खेत से हमारे घर को ये पहुंचा, सोचा कभी हमने इसके बारे में? ये सब अल्लाह ने दिया है, बेशुमार बागात दिए हैं। ये 11 नेमतें गिनाने के बाद आयत नंबर 17 में अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं, इसके ऊपर बहुत ज्यादा हम सबको गौर करना है। अल्लाह ने कहा इन्ना यौमल फसल काना मीकाता, बेशक फैसले का दिन एक मुकर्रर वक्त है। नेमतें बताने के बाद अल्लाह ने कहा ये जो फैसले का दिन है, ठीक है नेमतें जितनी चाहे इस्तेमाल कर लो, अल्लाह ने कायनात बनाई है तुम्हारे लिए, तुमसे कहा कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, अब जितनी चाहे नेमतें इस्तेमाल कर लो। इन्ना यौमल फसल, फसल फैसले से है, फैसले का दिन मीकाता मुकर्रर वक्त है। आपने ये लफ्ज़ सुना होगा मीकात, उमरे को या हज को जब जाते हैं, अहराम बांधते जब हैं, अगर हम अपने घर से अहराम बांधकर नहीं निकलते, देखिए यूएस वाले हज को जाते हैं, उमरे को जाते हैं, हम यहाँ से उमरा या हज के लिए जाते हैं, जद्दा से लोग हज और उमरे के लिए जैसा जाते हैं, तो सब जब अलग अलग दुनिया के कोनों से हज या उमरे की नियत से मक्के में आते हैं, तो मक्के में एक 5 तकरीबन पॉइंट्स हैं, 5 मुकामात हैं जिसको मीकात कहा गया है, यानी ये हज आप उस वक्त तक पार नहीं कर सकते जब तक कि आप अहराम में ना, इससे पहले आप बगैर अहराम के आ सकते हैं, लेकिन ये हद को आप पार करेंगे आपको अहराम में रहना पड़ेगा, मीकात कहा गया, मुकर्रर जगह बता दी गई। यौमुल फसल को अल्लाह ने कहा, वो जो फैसले का दिन है, कोर्ट कचहरी के सालों हम चक्कर दुनिया में निकालते हैं, उस फैसले पर कई लोग मौत के घाट उतर गए, वो कोर्ट कचहरी के चक्कर जहां जज के सामने मुंह खोल नहीं सकते कोई, वो जो फैसले की घड़ी है, वो जो फैसले का दिन है मीकात, मुकर्रर वक्त है, एक लम्हाना आगे एक लम्हाना पीछे। फिर आयत नंबर 18 में अल्लाह ने कहा यौमा युनफखु सूरी फतअतूना अफवाजा, जिस दिन सूर फूका जाएगा सब के सब ग्रोह दर ग्रोह दाखिल हो जाएंगे। इस जमीन पे एक छोटा अगर बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, इस जमीन पर नऊज बिल्ला, अल्लाह हमारी हिफाजत करे, 1 14 kg का जो गैस सिलेंडर पर हम लजीजदार पकवान करते हैं, वो सिलेंडर के बाजू ठहर कर आप पकवान कर रही हैं रोज, हम सब पकवान कर रही हैं, वो फट जाए हमारा वजूद रहेगा, मौत आ जाएगी उतना ही। लेकिन खयामत में जब सूर, खयामत की शुरुआत में जब सूर फूका जाएगा, खयामत की शुरुआत उस सूर से फूकी जाए, उससे शुरू होगी, सब के सब इतनी हैरत में, इतनी हौलनाकियों में होंगे कि इसका हम बयान नहीं कर सकते। यौमा युनफखु सूरी फतअतून अफवाजा, हम जानते हैं कि नहीं कि सूर फूका जाएगा, सब जानते हैं उसकी हौलनाकियों के बारे में, क्योंकि हम जिक्र हमारे दरमियान आम नहीं करते, हमको खयामत का मंजर समझ में नहीं आ रहा है। क्या कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं कैसे सुकून से इस जमीन पर रह सकता हूँ। आज हम सब दुनिया में सुकून से रहना चाहते हैं, हर कोई, आप कोई परेशान रहना चाहते हैं या सुकून से रहना चाहते हैं? सुकून से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं हाउ कैन आई रिलैक्स, मैं कैसे सुकून से इस जमीन पर रह सकता हूँ जबकि इसराफील अलैहिस्सलाम ने सूर को अपने होठों के बीच में रख लिया है और सर को थोड़ा झुकाए हुए हैं, कान को अर्श की तरफ तवज्जो में रखे हुए हैं और पलक तक नहीं झपकाते कि अगर पलक झपका दी हो सकता है सूर फूकने का हुक्म आ जाएगा। सांस अंदर खींच चुके हैं, बस अल्लाह के अर्श की तरफ नजर है, जैसे ही हुक्म आएगा सूर फूक देंगे। इसी तरीके से सूर के बारे में अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह यासीन आयत नंबर 51 में कहा है नुफिखा फिस्सूर, जिस दिन सूर फूका जाएगा तब सब के सब अपनी खबरों से जब उठेंगे, इंसान कहेगा या लैतनी, ए अल्लाह मुझ पर लानत हो, इंसान अपने आप पर लानत भेजेगा, किसने मुझे अपनी खबर से उठाया है। अल्लाह की जानिब से पैगाम आएगा आजा वादर रहमान, ये अल्लाह का रहमान का वादा है, वसदकल मुरसलून, और अल्लाह के रसूलों ने सच बात कही थी। हर नबी ने कयामत से डराया, क्या लोग डरते हैं, क्या आज हम डर रहे हैं?
तो आयत नंबर 18 में अल्लाह ने क्या कहा, नुफिखा फिस्सूर फतातून अफवाजा। इन आयत की तफसीर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब पहली बार सूर फूका जाएगा सब के सब बेहोश हो जाएंगे। और जानते हैं किन हालात में सूर फूका जाएगा? आज हम जिन हालात में अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं, कोई पका रहा है, कोई खा रहा है, कोई बिजनेस में है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के अल्फाज हैं कि सूर फूकने से पहले इंसान अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इतने मसरूफ होंगे कि दुकानदार जो कपड़ा होता है, दो इंसान जैसा हमको कपड़ा खोलकर बताते हैं ना कि देखिए बाजी माल अच्छा है इसको देख लीजिए, तो दुकानदार माल को कपड़े को खोलकर खरीदारों को दिखाएंगे, ना उसे बेच पाएंगे ना उसे तय कर पाएंगे। इंसान खाना खाने के लिए लुकमा निवाला अपने मुंह तक लाएगा लेकिन नहीं खा सकेगा क्योंकि सूर फूक दिया जाएगा। और जब सबके सब बेहोश हो जाएंगे, पूरी अल्लाह की मखलूक बेहोश हो जाएगी सिवाय उनके जिनको अल्लाह चाहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह एक मखसूस बारिश भेजेंगे। क्या कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? अल्लाह एक मखसूस बारिश भेजेंगे। इंसान जब देखिए आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत आने तक जितने इंसान मरे, क्या आज हमारी तरह वो है? जिस्म गल चुका है, हड्डियां गल चुकी हैं, हम जब मर जाएंगे हमारा जिस्म गल जाएगा, हड्डियां गल जाएंगी, हमारा वजूद ही नहीं रहेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और सही हदीस में कहा कि इंसान की जो टेल बोन कॉक्सिस जिसको कहते हैं, आखिरी जो हड्डी होती है रीढ़ की, वो हड्डी को अल्लाह बर्बाद होने नहीं देंगे। जब क़यामत के दिन अल्लाह ये मखसूस बारिश बरसाएंगे इस टेल बोन से या फिर ये जो कूले की आखिरी हिस्सा होता है इससे पूरे इंसान को फिर पैदा किया जाएगा और सब के सब अपनी खबरों से खड़े होंगे। आयत नंबर 18 में अल्लाह ने सूर के ताल्लुक से कहा। आगे आयत नंबर 19 और 20 में अल्लाह कहते हैं, क़यामत के हालात बताते हैं, वफुतिहतिस समाउ फकानत अबवाबा। आसमान की इतनी तारीफ, आसमान की इतनी बड़ाई, आसमान की नेमतें अल्लाह बताने के बाद अल्लाह कहते हैं यही आसमान को फाड़ दिया जाएगा। और इस आयत की तफसीर क्या बताती है? फाड़ दिया जाएगा ताकि अल्लाह के मलाइका जमीन पर नाजिल हो। वसुय्यिरतिल जिबालु फकानत सराबा, और पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे और हमको वो सराबा लगेगी। सराबा किसको कहते हैं? मिराज को कहते हैं। मिराज जो इंग्लिश वर्ड है, MIRAGE, उसको उर्दू में भी मिराज कहते हैं। मिराज किसको कहते हैं? आपने गौर किया होगा जब हम सफर पर जाते हैं, हाईवे पर जब ट्रैवल करते हैं, हम अगर कार से ट्रैवल कर रहे हैं तो लगता है कि सड़क पर आगे पानी है, लेकिन जब आगे बढ़ जाते हैं तो लगता है कि पानी है ही नहीं, तो धोखे वाली चीज जैसे। अल्लाह सुबहान तआला पहाड़ों के ताल्लुक से कहते हैं इतने बड़े बड़े पहाड़ जो हैं, माउंट एवरेस्ट 8000 मीटर हाई, सबसे हाईएस्ट माउंटेन, बाकी के जो इतने बड़े बड़े पहाड़ हैं सब के सब अल्लाह उनको रेत बना देंगे, उनको बर्बाद कर देंगे, लोगों को फिर भी लगेगा कि यहाँ पहाड़ है इतनी हौलनाकी। पर फिर आयत आगे आने वाली आयत में अल्लाह कहते हैं इन जहन्नम काना मिरसादा, बेशक जहन्नम इंतजार में है। किसके इंतजार में है? गुनहगार के इंतजार में है। किसके इंतजार में है? अपनी भूख को मिटाने के इंतजार में है। एक सही हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम का तारुफ देते हुए उसकी हौलनाक क्या बयान की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम को, जहन्नम इतनी बड़ी है कि जहन्नम को 70,000 रस्सियों से फरिश्ते पकड़े हुए हैं। 70,000 रस्सियों से जहन्नम को फरिश्ते पकड़े हुए हैं, बहुत गौर से सुनिए। और एक एक रस्सी इतनी बड़ी है कि एक एक रस्सी को 70,000 फरिश्ते पकड़े हुए हैं। इसका माना क्या हुआ आप जानते हैं? पूरी जहन्नम को 4,90,00,000 फरिश्ते जहन्नम को काबू से बाहर होने से रोके हुए हैं। और यही जहन्नम पूरे फरिश्ते जब जहन्नम को पकड़े हुए हैं भाग नहीं भागने से, यही जहन्नम को जब क़यामत में अल्लाह हुक्म देंगे कि गुनहगारों के सामने आओ, ये जहन्नम, अल्लाह ने उसको आंखें दी है, ये जहन्नम जब गुनहगारों को देखेगी तो वो कोशिश करेगी कि 4,90,00,000 जो फरिश्ते हैं उनके चंगुल से छुटकर वो गुनहगारों को लपक, उनको खा लें, उनको निगल लें, क्योंकि जहन्नम की गिज़ा है इंसान और पत्थर। जहन्नम पहली बार कोशिश करेगी, फरिश्ते उसको पकड़ लेंगे, कितने फरिश्ते? 4,90,00,000। दूसरी बार कोशिश करेगी उनके चंगुल से उनको छुड़ाकर जाने जहन्नमियों के पास, गुनहगार बंदों के पास, दूसरी मरतबा भी वो कामयाब नहीं होगी। तीसरी मरतबा 4,90,00,000 फरिश्तों से छुटकर जहन्नम गुनहगारों को निगल लेगी। अल्लाह हम सब की हिफाजत करे हमें। और आप जानते हैं जब जहन्नम इन गुनहगारों को निगल लेगी तो उन जहन्नमियों में सिर्फ काफिर और मुशरिक नहीं रहेंगे बल्कि गुनहगार मुसलमान भी होंगे, और खास तौर पे वो मुसलमान जो पाबंदी से नमाजें नहीं पढ़ते, वो मुसलमान मर्द और औरतें जो नमाजें पाबंदी से नहीं पढ़ते। ये वो जहन्नम है मेरी बहनों जिससे अंबिया अल्लाह से पनाह मांग रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ करते, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार, अल्लाह जहन्नम की आग से मुझे बचा लीजिए। वो जो सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाले जहन्नम की आग से पनाह मांगते हैं, आज हम अपने आप को जन्नती का दावा कर रहे हैं। आगे अल्लाह ने कहा इन्ना जहन्नम काना मिरसादा,
जहन्नम इंतजार में है। लित तागीना मआबा, तागीन का ठिकाना है। तागीन किसको कहते हैं? वो जो अंबिया की मुखालिफत करते हैं, अंबिया की नाफरमानी करते हैं। आज देख लीजिए, अपना फैसला खुद कर लीजिए। आज आप कितनी सुन्नतों को छोड़ते हैं, मैं कितनी सुन्नतों को छोड़ रही हूँ, हमारे मुसलमान भाई बहनें कितनी सुन्नतों को छोड़ रहे हैं। ना सिर्फ सुन्नतों को छोड़ रहे हैं बल्कि कह भी देते हैं, जुर्रत कहते हैं कहने की कि फर्ज नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। लित्तागीन मआबा, तागीन का ठिकाना है। लाबिसीन फीहा अहकाबा, वहां वो बरसों बरस रहने वाले हैं। ला यज़ूकु फीहा बर्दं व शराबा, ना उनको वह ज़ौक चखेंगे नहीं ठंडक वाली चीज, और ना अच्छा पानी, अच्छी गिजा यानी अच्छा पीने को भी इनको कुछ नहीं मिलेगा। इल्ला हमीमं व गस्साका, सिवाय हमीम के। हमीम क्या है? जहन्नम का मेनू सुन लीजिए, जहन्नम में खाने पीने को क्या मिलेगा सुन लीजिए। क्या कहा अल्लाह ने? हमीमं, खौलता हुआ पानी इन पर डाला जाएगा। व गस्साका, और इन पर जहन्नमी, जितने जहन्नम में लोग डाले जाएंगे उनका खून, उनके आंसू, उनका पीप, सब के सब उनको ही पिलाया जाएगा। अल्लाह हमारी हिफाजत करे। हमीम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? हमीम वो है खौलता पानी जहन्नम का कि जब इंसान पर डाला जाता है, अल्लाह ने कुरान में कहा इंसान की जिल्द पिघल जाती है, उसकी हड्डियां पिघल जाती है, पूरा का पूरा इंसान पिघल जाता है, फिर अल्लाह उसको वापस इंसान बनाते हैं। रुकने वाला अज़ाब नहीं है। अल्लाह ने कहा जजा अम विफाका, ये जजा, ये बदला है उन्होंने जो इस जमीन पर किया है। फिर अल्लाह सुभान अल्लाह कहते हैं इन्ना लिलमुत्तकीना मफाजा, बेशक मोमिनों के लिए कामयाबी है। हदाइक व अनाबा, अलग अलग जबरदस्त बागात और अंगूर इनको मिलेंगे। वकवाइब अतराबा, नौजवान हम उम्र औरतें इनको मिलेंगी। अल्लाह ने कहा वदिहाक वकअसिन दिहाका, और ऐसे इनको कप, ऐसे गिलास मिलेंगे जो हमेशा भरे हुए रहेंगे। अल्लाह ने कहा जजा अमिर रब्बिका अता अन हिसाबा, ये अल्लाह की तरफ से, रब की तरफ से इनको मिल रहा है और इसी का हिसाब इनको मिल रहा है। इसके बाद अल्लाह सुभान ताला कहते हैं, जब जहन्नम का अल्लाह ने जिक्र किया, इसमें दो बातें और अल्लाह सुभान ताला ने हमको बताई। जहन्नमियों को लित्तागीना मआबा क्यों कहा गया, इनको हमीम और गसाक क्यों दिया गया? अल्लाह ने कहा इन्नहुम ला यरजूना हिसाबा। क्या कहा अल्लाह ने? मेरी बहनों गौर कीजिए, आज हम कौन सा रुख है हमारा, सहाबा का क्या था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बसर की, आज हम कौन से डायरेक्शन में जा रहे हैं? जहन्नमियों का जिक्र करने के बाद अल्लाह कहते हैं कि ये लोग दरअसल हिसाब किताब पर अकीदा ही नहीं रखते थे। आज आपकी और मेरी कैफियत क्या है आखिरत के बारे में? देखिए, टेंशन हमको बहुत है, डिप्रेशन में हमारी बहनें जा रही हैं, डिप्रेशन में हमारी माएँ बहनें जा रही हैं। टेंशन क्या है आज हमको? दुनिया क्या, एक जाती घर का, बच्ची की शादी का, बच्ची के ससुराल के मसलों का, खुद की शादी का, खुद के जो मियाँ के साथ झगड़े होते हैं उसका, सास ससुर के झगड़े होते हैं उसका, बच्चों की पढ़ाई का, यही आज हमारी टेंशन है। साहबा साहबियत की ऐसी टेंशन नहीं थी। दिन सुबह उठते दोज़ख को याद करते हैं, रात को सोते दिन तमाम नहीं क्या करके फिर अल्लाह से गिड़गिड़ाकर छोटे बच्चों की तरह रोते कि अल्लाह जहन्नम से हमारी पनाह दे। क्या कहा अल्लाह ने? इन्नहुम ला यरजूना हिसाबा वकज़्ज़बू बी आयातिना किज़्ज़ाबा, और हमारी आयात को झुटलाते थे। वकुल्ल शैइन अहसैनाहु हिसाबा, जो कुछ ये करते इनका हिसाब लिख दिया गया है। और अल्लाह ने कहा फज़ूकू फलन यज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, और अब मजा चखो, तुमको कोई चीज बढ़कर जहन्नम में नहीं मिलेगी सिवाय अजाब के। अब्दुल्ला इब्ने अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि इससे ज्यादा भयंकर, इससे ज्यादा डराने वाली जहन्नम की कुरान में कोई आयत नहीं। फज़ूखू, अब मजा चखो, फलन यजीदकुम इल्ला अजाबा, यजीद तुमको बढ़ा दिया जाएगा, मजीद बढ़ा दिया जाएगा अजाब तुम पर। अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं रब्बिस समावाति व मन फिल अर्ज़ी अर्रहमान, अल्लाह सुभान ताला कहते हैं अल्लाह जो रब है तमाम आसमानों का, जमीन का और जो कुछ उसमें है। ला यमलिकु मिनहु खिताबा, किसी को मिल्कियत नहीं कि अल्लाह के सामने खिताब करे, बात करे। यौम यकूमुर रूहु वल मलाइकतु सफ्फन ला यतकल्लमून, सुनिए मेरी बहनों अल्लाह क्या कहते हैं, वो दिन ऐसा हो अल्लाह की वाला दिन है कि फरिश्ते जिब्राइल अलैहिस्सलाम, बड़े बड़े अल्लाह के फरिश्ते, सब के सब तमाम फरिश्ते एक सफ में खड़े होंगे अल्लाह के डर से। आपने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में हमने इतने बार सुना है, माशाल्लाह कितने बड़े हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब असली शक्ल में जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा, उनके जो तकरीबन 600 पर हैं, जब असली शक्ल में आसमान में देखा तो मुकम्मल आसमान परों से ढक चुका था। वही जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और हदीस में कहते हैं कि जब अल्लाह ने मुझे मेराज का मौजज़ा अता किया, जब मैं 7 आसमान पार जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ हुआ, जब मैं सिदरतुल मुंतहा उस मुकाम तक आया, इंतहा मुंतहा से वो जो मखसूस मुकाम है जिसकी आगे कोई नहीं बढ़ सकता, जिसको अल्लाह आगे बढ़ाना चाहे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं डर के मारे अल्लाह से कांपते हैं।
उस मुकाम पर अल्लाह के डर से कांपते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस तरह एक छोटी चिड़िया पर अगर ठंडा पानी डाल दें, एक ठंडे तालाब पर अगर वो गलती से आ जाए तो किस तरह कांपती है चिड़िया, छोटी चिड़िया, उस तरह जिब्राइल अलैहिस्सलाम कांपते हैं अल्लाह के डर से। वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम, वो तमाम अल्लाह के फरिश्ते जिन्होंने, अल्लाह ने जो उनको हयात दी है, कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। गौर कीजिए, इंसान और जिन्नात को छोड़कर अल्लाह की जितनी मखलूक है, अल्लाह की दिन रात हर लम्हा इबादत करते हैं, जो जिन्होंने कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की मेरी बहनों, वो कयामत में एक सफ में अल्लाह के डर से खड़े हो जाएंगे। ला यतकल्लमून, कोई बात करने के मौकूफ में नहीं होगा। अल्लाह सुभान तआला कहते हैं, वयकूलू, और उनमें से जो बात करेंगे, जिसको अल्लाह सुभान तआला हुक्म देंगे बात करने का, इल्ला सवाबा, वो सच्ची बात करेंगे। आयत नंबर 39 में अल्लाह कहते हैं, यौम यकूमुल हक, ये जो दिन है फैसले का दिन, ये जो कयामत है, ये जो आखिरत है, ये हक वाला दिन है। अल्लाह कहते हैं, फमन काना, और जो कोई अपने अल्लाह के सामने, अल्लाह अपने अल्लाह के पास ठिकाना रखना चाहता है, वो अपना ठिकाना खुद पसंद कर ले, अल्लाह के करीब जन्नत में रहना चाहता है या जहन्नमियों के साथ रहना चाहता है। और आखिरी आयत में अल्लाह कहते हैं, इन्ना अनज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा, हमने बेशक इनको डराया है एक करीब आने वाले अज़ाब से। यौमा यन्ज़ुरुल मरउ मा क़द्दमत यदा, उस दिन इंसान देख लेगा, यन्ज़ुरुल मरउ, इंसान देख लेगा, क़द्दमत, अपने आगे, यदा, जो उसके हाथ ने इस दुनिया में किए, जो हम अपने हाथों से करते हैं उस दुनिया आखिरत में हम उसको देख लेंगे। वयकूल काफिरु, और काफिर उस दिन करे कहेगा, आज आप देखिए जो गैर मुस्लिम है, ऐसा तबका है गैर मुसलमानों का जो बस इस्लाम कबूल नहीं करना चाहते, इस्लाम पर कभी कभार एतराज़ कर लेते हैं, एक एकेडमिक डिस्कशन होता है, एक बातचीत करने के अंदाज से बात करते हैं, ऐसे होते हैं जो बिल्कुल कट्टर हो जाते हैं, ना सिर्फ कट्टर इस पन, ऐसे कट्टरपन पर होते हैं कि कुरान हदीस का मजाक बनाते हैं, नऊज़ बिल्ला, मुसलमानों को तकालीफ देते हैं, अल्लाह की इबादत बिल्कुल नहीं करते, ना सोचते हैं अल्लाह के बारे में जानने का। तो ये जो काफिर आज साइंस और टेक्नोलॉजी के भरे पर, साइंस और टेक्नोलॉजी की वजह से इस दुनिया में है, ये जो काफिर समझता है कि यू लिव ओनली वंस, एक ही जिंदगी है, खूब मजे कर लो, जो चाहे इस दुनिया में कर लो, काफिर उस दिन कहेगा, या लैतनी खुंता तुरावा, ए अल्लाह, काश में मिट्टी होता और इंसान ना बनता। इस आयत की तफसीर में आया है, यौमुल फसल, जो हिसाब किताब फैसले का जो दिन है, अल्लाह इतने इंसाफ वाले हैं कि जानवरों में भी इंसाफ होगा। सिंग वाला, सिंग वाली बकरी, बगैर सिंग वाली बकरी को आमने सामने लाया जाएगा, सिंग वाली बकरी ने, जो बगैर सिंग वाली बकरी को दुनिया पर जो ज्यादती थी, की थी, अल्लाह सुभान अल्लाह उसका फैसला करेंगे, बगैर सिंग वाली बकरी को उसका बदला लेने देंगे, फैसला मुकम्मल हो जाएगा, और अल्लाह सुभान अल्लाह जानवरों को हुक्म देंगे कि तुम अब मिट्टी बन जाओ। ये मंजर देखकर काफिर कहेगा, जानवरों में इंसाफ हो रहा है, जानवर तो अल्लाह की इबादत करते हैं, मैं तो इंसान अल्लाह ने पैदा किया, कुरान का पैगाम मुझ तक पहुंचाया गया, लेकिन मैंने कुरान नहीं पढ़ा, अमल नहीं किया, मुसलमान नहीं बना। काफिर कहेगा, या लैतनी, अल्लाह काश, कुंता तुराबा, शायद मैं मिट्टी ही होता, इंसान ना बनता। तो ये 40 आयतें मेरी बहनों, क्या हम इनको याद नहीं कर सकते, हिफ्ज नहीं कर सकते? इतनी चीजें हिफ्ज करते हैं, इतनी चीजें याद करते हैं, नमाजों में पढ़ना है, इसका जिक्र आपस में करिए। सोचिए, अल्लाह सुभान तआला कयामत, उस बड़ी खबर का जिक्र कर रहे हैं, हाल अल्लाह सुभान तआला नेमतों का जिक्र कर रहे हैं, यौमुल फसल कह रहे हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा अल्लाह ने बता दिया कि देखो ये घड़ी आने वाली है, तो अपने आप की तैयारी से पहले आप कर लो। तो क्या तैयारी हमने की, क्या टेंशन हमको क्या होनी चाहिए? वो टेंशन, वो परेशानी, वो हैबत, वो कयामत की हौलना की अपने दिलो दिमाग में, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा सहाबियात के दिलो दिमाग पर रहता था। मैं अपने दरस कुरान को कुरान की उस आयत से मुकम्मल करना चाहती हूँ, और उस आयत के बाद एक शेर पढ़ना चाहती हूँ, ताकि हमको एहसास हो कि हम किस दिशा में जा रहे हैं, हम कौन सी जगह जा रहे हैं, हमारा ठिकाना क्या है। आप खुद, हम खुद अपना अपना हिसाब ले सकते हैं कि हम वाकई क्या जन्नती कहलाने के काबिल हैं या जहन्नम हमारा ठिकाना है। अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह अंबिया की आयत नंबर 1 में कहा, एक खतरा वाले ना से हिसाब हम बहुम गफलतुम मुरीजून, हिसाब का वक्त करीब आ चुका है और इंसान बिल्कुल गुमराही में है, बिल्कुल गफलत में। शायर कहते हैं, गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मनादी। आज हम देखिए, चाहे हमारे पास काम हो या नहीं, वक्त ही बढ़िया ही में थे, आप आइए ना प्लीज़ दावत में, बिजी हूँ, अरे दिन बिजी जा रहा, पूरी रात, हर पूरा दिन मेरा माशाल्लाह स्केड्यूल ऐसा है कि बहुत फिक्स्ड है। सुनते हैं कि ना, बड़ा कॉमन स्टेटमेंट है हमारे पास, टाइम आज हमारे पास किसके पास भी नहीं है, यही टाइम, यही वक्त हमको कहता है, गाफिल, ए गफलत में पड़ने वाले मुसलमान, गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मनादी, ये तुझे पुकार, निदा तुझे पुकार रहा है, गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मनादी, घर तू ने घड़ी उम्र की एक और गवा दी, अपनी घड़ी, अपनी जिंदगी की एक और सेकंड, एक और लम्हा को तुमने गवा दिया, खबर की तरफ और आगे बढ़ रहे हो, अपनी क़यामत की तरफ और बढ़ रहे हो। तो लिहाजा अपनी ज़िंदगी इस कुरान और सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिसाब से बिताने की पूरी तवज्जो इस पर दो इंशाल्लाह। इसी के साथ मैं अपने दर्स का इख्तिताम करती हूँ, वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।